इटली में लैंडिंग के दौरान परिंदों का झुंड त्यारे से टकरा गया, लेकिन दो पायलटों ने कमाल महारत से त्यारे की बाहिफाजत लैंडिंग की। वीडियो में त्यारे की विंड स्क्रीन मुर्दा परिंदों से ढकी देखी जा सकती है। परिंदे जहाज के अगले हिस्से से टकरा गए और जब लैंडिंग का अमल शुरू हुआ तो इनके अंदरूनी हिस्से सामने की विंड स्क्रीन पर फैल गए थे। वो परिंदे जो विंड स्क्रीन से नहीं टकराए थे वो जहाज के इंजनों और परों में घुस गए थे।